दोस्त अब आप अभी यही पूछ रहे हैं कि हमें ये बताएं कि मेरिट कितने मार्क्स पर रुकेगा, इसके अलावा हमारा टाइपिंग टेस्ट कब होगा और हमारा इंटरव्यू कब होगा। अस्सलाम वालेकुम कैंडिडेट, जिन दोस्तों ने एमईएस मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज जॉब 2026 में एज अ एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट पे अप्लाई कर रखा है, तो उनके जो रिटर्न टेस्ट थे वो तमाम पोस्टों के एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क के हो चुके हैं। अच्छा कैंडिडेट, इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि इस दफ़ा जो एमईएस मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज जॉब 2026 एज ए एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क बीपीएस 11 के जो रिटर्न टेस्ट आए हैं वो पहले की निस्बत काफ़ी आसान है और काफ़ी आसान थे। इसमें कोई इतने मुश्किल सवालात नहीं थे, तो इस हवाले से मेरिट जो है ना वो थोड़ा हाई हो सकता है, क्योंकि सवालात वाकई बहुत आसान थे। सवालात का जो पहले लेवल था, जो एलडीसी के बाकी इदारों में पेपर आते हैं और ख़ास तौर पे पीपीएससी जो जूनियर क्लर्क का पेपर लेता है, वो भी एक किस्म का एलडीसी ही होता है। तो उनके पेपर और ये पेपर दे के आपको पता चल जाता होगा कि वाकई पेपर में बहुत डिफरेंस है। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको ये बताता चलूँ कि कैंडिडेट सबसे पहले तो मेरिट बहुत हाई होगा। इसके बाद दोस्त अब आप अभी यही पूछ रहे हैं कि हमें ये बताएं कि मेरिट कितने मार्क्स पर रुकेगा, इसके अलावा हमारा टाइपिंग टेस्ट कब होगा और हमारा इंटरव्यू कब होगा। तो दोस्तों, मैं इस हवाले से आपको बताता चलूँ कि एमईएस मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज आपका जब भी रिटर्न टेस्ट का रिज़ल्ट आएगा, तो उसमें किसी भी दोस्त को नंबर नहीं बताए जाएंगे कि भाई आपके इतने नंबर हैं, आपके इतने नंबर हैं। तो नंबर आपको बिल्कुल भी नहीं बताए जाएंगे। इसका इस तरह होता है कि जैसे ही वेबसाइट पे रिज़ल्ट आएगा, तो उसमें आपका जो है ना वो नेक्स्ट फ़ेज़, जिस तरह आपका नेक्स्ट फ़ेज़ आप टाइपिंग और इंटरव्यू है। तो ये जो टाइपिंग है, इंटरव्यू है, ये एक ही दिन होगा। तो आपका जैसे आप चेक करेंगे तो आपकी वहाँ पे रोल नंबर स्लिप नेक्स्ट फ़ेज़ के लिए आ जाएगी, जिसमें टाइपिंग होगी और आपका जो है वो इंटरव्यू होगा। अब टाइपिंग के हवाले से ये है कि टाइपिंग इसकी जो है ना वो 30 वर्ड पर मिनट है। आप ये एडवर्टाइज़मेंट में देख सकते हैं, मैं आपको ये बता सकता हूँ। ये आप देख सकते हैं, मिनिमम टाइपिंग स्पीड ऑफ 30 वर्ड पर मिनट। अब ये कम से कम उनकी रिक्वायरमेंट है कि किसी भी बंदे की जो एज ए एलडीसी की पोस्ट पर अप्लाई कर रहा है, उसकी स्पीड जो है वो 30 वर्ड पर मिनट हो। अच्छा, अब कुछ दोस्त ये पूछते हैं कि किसी की ज़्यादा हो तो उसे फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ कि अगर किसी ने एमईएस में एज अ एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट पे अप्लाई किया है और वो टाइपिंग टेस्ट दे रहा है, तो जिसकी ज़्यादा टाइपिंग होगी, 30 से ज़्यादा होगी, तो लाज़मी बात है उसको प्रेफ़र किया जाएगा, ठीक है? उसको प्रेफ़रेंस मिलेगी। और अगर किसी के पास कोई कंप्यूटर रिलेटेड डिप्लोमा है, तो उसको भी प्रेफ़रेंस मिलेगी, क्योंकि ये जॉब एलडीसी लोअर डिवीज़न क्लर्क की पोस्ट है और क्लर्क का काम कंप्यूटर पे होता है। तो जिसके पास कंप्यूटर का एक्सपीरियंस होगा, जिसकी टाइपिंग अच्छी होगी, जिसका इंटरव्यू अच्छा होगा, तो उसकी रिकमेंडेशन, उसकी सिलेक्शन लाज़मी होगी। इसके हवाले से अगर आपका फ़र्दर कोई सवाल हो, सवाल आपका यहाँ ये आप ज़रूर पूछेंगे कि भई इसका रिज़ल्ट कब आएगा, ठीक है? देखें, इसमें रिज़ल्ट में 1 मंथ तो लग जाएगा, ठीक है? 1 मंथ से पहले तो मुश्किल है, 1 मंथ लग जाएगा। अभी आप 1 मंथ वेट करें, बल्कि वेट ना ही करें, आप ये करें कि आप अभी जो है ना वो इसकी टाइपिंग करें। आप टाइपिंग पे फ़ोकस करें, कोई पता नहीं कि आपका जो है ना वो रिज़ल्ट पास हो जाए, ठीक है? टेस्ट पास हो जाए और आप फिर क्वालीफ़ाई कर जाएँ और फिर क्वालीफ़ाई करें, आपका जो है ना वो टाइपिंग स्पीड ही ना हो। तो दोस्तों, मैं आपको आगाह करता चलूँ कि भई आप टाइपिंग करें, साथ ही साथ आप जो है ना वो इंटरव्यू की तैयारी करें। इसके अलावा अगर आपको कहीं से मेरी कोई हेल्प की ज़रूरत होती है, तो मैं बिल्कुल हाज़िर हूँ, आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं।